तो आज विधानसभा मध्य प्रदेश में बेजुबानों की आवाज गूंजेगी। मैं देखता हूँ जिम में 200 किलो वजन उठाने वाले लोग भी एक खच्चर पर बैठ के केदारनाथ जाते हैं। अरे भैया 200 किलो का वजन उठा रहे हो, आप सब वजन नहीं उठा। खच्चर भी भगवान से बोलता होगा, मैं मूक तेरे भक्तों को तेरे मंदिर लेकर आया, तेरे द्वारे तक तो पहुंच गया पर अंदर जा ना पाया। ये बोझ है मुझ पर ऐसा कि नंदी ढो ना पाए। मेरे कष्टों को तू देख ले शिव, तेरी आंखें भर आएंगी। अंधे को आंखें देते, प्यासे को गंगा की धार। जुबान मुझे कब दोगे, बोलो ना करुणा अवतार। अब कितना और मैं चीखूं के तुझको सुनाई दे, या सुनकर भी अनसुना करता कैसी ये रुसवाई है। ओ सबके पालनहारी, तेरे द्वारे भीड़ भारी। जब सबकी सुन लेगा तो आएगी ना मेरी